वाह वाह गाइस, ये देखो गिलहरी। गिलहरी वाह वाह गाइस, वाह, ये देखो गिलहरी, येलो गिलहरी। वाह नाइस। और ये क्या है? अरे वाह, ये तो चिड़िया है, चिड़िया। वेरी नाइस। ये देखो, वाह, ये देखो भाई, ओ वाह, लोयन, छोटा शेर। वाह। और ये क्या है? अरे वाह, गिलहरी, छोटे वाले गिलहरी। चलो इसको यहाँ पर रख देते हैं और अभी और देखते हैं क्या है भाई। ये क्या है? ये गद्दा नहीं है, हिरन है शायद, हिरन। चलो इसको भी यहाँ पर रख दो। और ये हिप्पोपोटामस। ओ वाह वाह, नाइस। चलो इसको भी रख दो यहाँ साइड में। और ये क्या है? हिप्पोपोटामस का भाई। वाह नाइस। और ये एलिफेंट, वेरी नाइस। टुक टुक चलेगा। और ये टाइगर। वाह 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 वाह, यहाँ पर आ जाओ। ये देखो कंगारू, कंगारू। टुक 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 टुक। ओ बाप रे, ये तो इनके ऊपर चढ़कर बैठ गया। और ये क्या है? तेंदुआ। ओ बाप रे, तेंदुआ नाइस। चलो देख। ओ बाप रे, ये गोरिल्ला, गोरिल्ला। ये रहा यहाँ पर। और ये जेब्रा। वाह, जेब्रा। और ये जिराफ। चलो इसको भी यहाँ पर रख देते हैं। अब ये हमने कलेक्ट कर ले सारे टॉयज। चलो इनको चलाकर देखते हैं एक बार। तो चलो सबसे पहले इसे देखते हैं चलाकर ये चलती है कि नहीं। इसमें पहले चाबी भर लेते हैं, चाबी। वाह, देखते हैं कि चाबी भर के चलती है कि नहीं। अब देखो, ओ बाप रे, ये तो चल रही है भाई साहब। अरे वाह नाइस। बहुत बढ़िया। चलो इस गिलहरी को चलाकर देखेंगे। गिलहरी, पहले इसमें चाबी भर लेते हैं, चाबी। तो गाइस ये रहा।
तो अब देखते हैं चला कर इसको। नो ये तो यहीं पर रुक गई।